फल गर्मी का परवाजी नुस्खा ईशा नोट कर लें। 2 गोली ईवल 25, 1 कैप्सूल विब्रोमाइसिन, 1 गोली पिनाडुल, 1 गोली मोटिवाल, 1 अदद मुनक्का। बीज निकाल कर बनाने का तरीका। इन तमाम चीजों को अच्छी तरह बारीक पीस लें और उनकी काली मिर्च के बराबर गोलियां बना लें। इस्तेमाल करने का तरीका। रात 2 बजे फी कबूतर एक एक गोली 10 सीसी पानी के साथ दें। सुबह कबूतर उड़ा दें। इंशा अल्लाह कबूतर लंबी परवाज शाम तक की करेगा। शुक्रिया।